We'll start with the S block, the very first MCQ. Choose the correct statement from the following. So first one is LIF has least negative standard enthalpy of formation among alkali metal fluorides. Standard enthalpy of formation. False. Yes. Now this was the graph related with the metal halide standard enthalpy of formation and its comparison. So if you observe the graph carefully for the fluorides, for alkali metals, the standard enthalpy of formation is most negative for lithium, and down the group it goes on decreasing. ठीक है, बट क्लोराइड ब्रोमाइड और आयोडाइड के लिए द ट्रेंड इज रिवर्स. सो एल आई एफ हैज लीस्ट नेगेटिव स्टैंडर्ड एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन इज फॉल्स बिकॉज इट विल हैव मोस्ट नेगेटिव. यू कैन सी द वैल्यू ऑल्सो. ठीक है, नेक्स्ट द स्टैंडर्ड एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन फॉर अल्कली मेटल ब्रोमाइड्स बिकम लेस नेगेटिव ऑन डिसेंडिंग द ग्रुप. फॉल्स. फॉल्स. इट इज बिकमिंग मोर नेगेटिव. मोर नेगेटिव. Then the low solubility of CSI in water is due to its high lattice enthalpy. And among the alkali metal halides, LIF is least soluble in water. D is right. D is right. Because standard enthalpy of formation and the solubility were inversely proportional. So LIF ka agar standard enthalpy of formation most negative hai, to uska solubility least hoga. Least hoga. Matlab option D to hume pata hai ki correct hai. Iska matlab option C has to be false. Now, what is the problem in option C? The low solubility of CSI in water is due to its low hydration enthalpy hona chahiye. Because down the group, the hydration power of the cation goes on decreasing. Li ka, Li plus ka hydration power sabse zyada hota hai, cesium ka sabse kam hota hai. Isliye generally solubility down the group decrease hoti hai, with the exception of fluorides and hydroxides. Fluorides and hydroxides. Perfect. So here the correct statement was asked and only one statement, that is option D, was correct. So ye pura question you can say is with reference to this particular graph about alkali metal halides. Now the fourth one, you have to match the elements with the properties given. So lithium, poor water solubility of iodide salt, most abundant element in cell fluid, bicarbonate salt used in fire extinguisher, carbonate salt decomposes easily on heating. Which will match? Four. So lithium to definitely match karega fourth ke sath. Phir B3. B का थर्ड से मैच करेगा, दैट इज सोडियम का बाइकार्बोनेट इज यूज्ड इन फायर एक्सटिंग्यूशन. देन पोटेशियम, टू मोस्ट अबंडेंट एलिमेंट इन सेल फ्लूइड. नाउ ऐसे क्वेश्चंस में इफ यू आर एबल टू मैच टू ऑप्शंस आल्सो, यू शुड बी एबल टू गेट द करेक्ट आंसर. मान लो आपको दो प्रॉपर्टीज नहीं आ रही है, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन आगे भी है, देन ऑल्सो यू कैन अटेम्प्ट द क्वेश्चन एंड इट विल डेफिनेटली गो राइट. तो सीजियम के लिए इट विल बी पुअर सोल्युबिलिटी ऑफ द आयोडाइड सॉल्ट, जो हमने अभी अभी किया भी है. ठीक है, सो द आंसर टू दिस इज ऑप्शन डी. नेक्स्ट 10th वन, अगेन हियर यू हैव टू मैच द सॉल्ट विद द फ्लेम कलर वेवलेंथ. नाउ इफ यू रिमेंबर द ऑर्डर, द मैच द कॉलम इज वेरी सिंपल ओवर हियर. Flame color wavelength for alkali metals followed the order. Rub ke liye no says. Superb. Flame color wavelength. So sabse highest tha
रब यानी रुबेडियम, के लिए इज पोटेशियम लीडियम एंड ना सेस मतलब सोडियम एंड सीजियम. सो ये ऑर्डर अगर ध्यान रहा देन मैचिंग इज वेरी सिंपल, द आंसर कम्स आउट टू बी ऑप्शन बी. ठीक है, ये ऑर्डर काफी मतलब इरेग्युलर था, इट वॉज नॉट इन अ प्रॉपर सीक्वेंस, इसलिए इसको रटना ही है और इसको याद रखना है. दिस वॉज अ डायरेक्ट क्वेश्चन फ्रॉम द फ्लेम कलर वेवलेंथ्स विच वर गिवन इन द एनसीईआरटी राइट. Yes, sir. 19th. The incorrect statement is LiCl crystallizes from aqueous solution as LiCl.2H2O. Correct. In fact, LiCl के साथ अगर हम Mg की बात करें तो it also forms a hydrate. And what was the formula for that? .6H2. MgCl2.6H2O. एंड एम जी के बाद कैल्शियम का क्लोराइड ऑल्सो फॉर्म्स अ हाइड्रेट ऑफ द फॉर्मूला .8H2. वेरी गुड. ठीक है, सो बट इन सम पार्ट ऑफ द चैप्टर Mg हैज बोथ .6 एंड .8. नो दैट 8 वाज नॉट करेक्ट, 6 इज करेक्ट, 6 बराबर. The coordination number is actually 6, मतलब Mg plus 2 will be surrounded with 6 water molecules. That's how it is having the formula .6H2. Fine. Lithium is the strongest reducing agent among the alkali metals. Correct. In fact, अगर reducing power की बात करें तो after lithium, which is the stronger reducing agent? Yes. सीजियम रुबेडियम सोडियम सॉरी पोटेशियम सोडियम. ठीक है, ये ध्यान रखना, लीडियम हैज द हाईएस्ट स्ट्रॉन्गेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट है, वो हाईएस्ट रिड्यूसिंग पावर है. देन लीडियम इज लीस्ट रिएक्टिव विद वाटर अमंग द अल्कली मेटल्स. यस सर. यस, बिकॉज डाउन द ग्रुप द रिएक्टिविटी गोज ऑन इंक्रीजिंग. तो अब एक ही ऑप्शन बचा एंड दैट शुड बी इनकरेक्ट. तो स्टेटमेंट है LiNO3 डिकम्पोजेस ऑन हीटिंग टू गिव LiNO2 एंड O2. इज दैट करेक्ट? नो नो, इनफैक्ट ये हीट करके क्या क्या बनाता है? LiO प्लस NO2. LiO नहीं, Li2O प्लस NO2 प्लस O2 प्लस O2. डोंट फॉरगेट दिस, इंटीजर वैल्यू में ना ये फंस जाओगे आप. Because if integer value question comes and they ask you the number of gases formed in the decomposition of LiNO3, R2, and number of moles पूछ लिया, तो ये सारे चीजों में ये पूरा reaction completely आना चाहिए. Now if I balance the reaction, it will be 2 LiNO3, यहाँ पर भी twice और ये half हो जाएगा. ठीक है, तो 2 moles के लिए 2.5 है, तो 1 mole के लिए the number of moles of the gases will be equal to 2.5 ka aadha. That can also be a question which could be framed. Total moles of the gases obtained on decomposition of LiNO3. Think about the variety of questions which could be asked with respect to this question. Okay. Next, 22nd. A metal on combustion in excess air forms X. X upon hydrolysis with water yields hydrogen peroxide and oxygen along with another product. So the metal is rubidium. Why? It forms superoxide. See, a metal on combustion in excess air forms X. Now it can be an oxide, peroxide or superoxide. बट आगे क्या बोला है कि उस कंपाउंड का हाइड्रोलिसिस विद वाटर इज गिविंग यू हाइड्रोजन परऑक्साइड एंड ऑक्सीजन. सो वी हैव डिस्कस्ड द हाइड्रोलिसिस ऑफ ऑल द 3 कंपाउंड्स. सो इफ आई टॉक अबाउट सोडियम, लिथियम की बात करते हैं, तो लिथियम फॉर्म्स एन ऑक्साइड, सोडियम फॉर्म्स परऑक्साइड एंड पोटेशियम रुबेडियम सीजियम द हेवी मेटल्स टेंड्स टू फॉर्म
सुपर ऑक्साइड. तो दिस इज ऑल्सो ट्रू फॉर रुबेडियम एंड सीजियम, राइट? तो ये ऑक्साइड्स का पार्ट हो गया है. अब हाइड्रोलिसिस की अगर बात करें तो Li2O का हाइड्रोलिसिस क्या देता है? 2LiOH. ठीक है, बैलेंसिंग यू कैन मैनेज. सोडियम परऑक्साइड का हाइड्रोलिसिस NaOH एंड O2. हाइड्रोक्साइड एंड O2. H2O2, सॉरी. हाइड्रोजन परऑक्साइड एंड सुपर ऑक्साइड का हाइड्रोलिसिस सिमिलर प्रोडक्ट देता है कंपेयर टू द सेकेंड वन, बट एक एक्स्ट्रा ऑक्सीजन गैस भी लिबरेट होता है. एंड दैट्स वॉट द क्वेश्चन हैज द डिफरेंस. अगर आपने सिर्फ परऑक्साइड देखकर मार्क किया होता तो यू वुड हैव टेम्प्टेड टू मार्क द ऑप्शन एज सोडियम. ठीक है, तो इस केस में पोटेशियम का हाइड्रोक्साइड बनता है प्लस परऑक्साइड एंड प्लस ऑक्सीजन, टू गैसेज. The two compounds are formed. So the answer is not sodium. It will be option B, that is rubidium. Next, 26. Which of the following atom has the highest first ionization energy? First IE. Now for this type of questions, I always say first, whatever atoms are given, you arrange them in the form of the periodic table arrangement. So we have rubidium, sodium, potassium, and scandium. So सबसे पहले आएगा sodium, potassium, उसके बाद यहाँ पर rubidium, potassium के बाद calcium, and calcium के बाद scandium. So we have to compare these four elements, and highest first IE किसका होगा? So now what's the answer? Scandium. Because alkali metals have a very low value of ionization potential. And D block elements ka jo IE rehta hai, wo S block se kafi zyada rehta hai. Theek hai? Isliye scandium ka ionization enthalpy sodium se bhi zyada hoga. Maybe there might be a confusion between Na and Sc, but the correct answer would be Sc because it belongs to the D block element. And yahan par jo electron nikalne wala hai, that is from the fourth shell. But उसके अंदर 3D का electrons भी है, तो screening effect का फंडा भी आ जाएगा, right? Yes or no? Yes, sir. Yes, sir. 29th. Based on lattice energy and other considerations, which one of the following alkali metal chlorides is expected to have the highest melting point? अल्कली मेटल क्लोराइड का मेल्टिंग पॉइंट ऑर्डर. NaLiKe. डाउन द ग्रुप द मेल्टिंग पॉइंट डिक्रीजेस. तो थियोरेटिकली Li का सबसे ज्यादा होना चाहिए. But this lithium chloride is actually covalent in nature. Because of the covalent nature, the melting point is least among the alkali metal chlorides. Isiliye jo order hai, that is decreasing with the exception of LiCl having the least melting point. Matlab NaCl, KCl, RbCl and LiCl. Melting point ka order. बहुत इंपॉर्टेंट, ये डायरेक्ट याद होना चाहिए. रीजन है द कोवेलेंट नेचर ऑफ LiCl मेक्स इट हैव द लीस्ट मेल्टिंग पॉइंट. सो हाईएस्ट सोडियम क्लोराइड का है, दैट्स व्हाई द आंसर इज ऑप्शन बी. क्लियर? यस सर. 35. द मेजर कंपोनेंट और इंग्रेडिएंट ऑफ पोर्टलैंड सीमेंट इज. ये भी फैक्चुअल है, यू शुड नो इट. A. नहीं, ऑप्शन ए बी एंड डी आर द कॉन्स्टिट्यूएंट्स ऑफ पोर्टलैंड सीमेंट.
ऑप्शन सी इज नॉट अ कॉन्स्टिट्यूएंट. ऑप्शन ए यानी डाई कैल्शियम सिलिकेट इज ऑफ 20%, बी इज 11%, एंड डी जो कि ट्राई कैल्शियम सिलिकेट है दैट इज 51%. तो अगर कॉन्स्टिट्यूएंट्स पूछा होता तो ए बी डी होता, मेजर कॉन्स्टिट्यूएंट पूछा है तो ट्राई कैल्शियम सिलिकेट है. एंड दिस वॉज आस्क्ड इन द प्रीवियस ईयर्स ऑल्सो. ठीक है, तो 35 का आंसर डी है. एंड प्लीज रिमेंबर इट, इट्स गिवन इन द पोर्टलैंड सीमेंट पैराग्राफ. सी एस ब्लॉक, पी ब्लॉक, डी एंड एफ ब्लॉक इज मोर ऑफ सिनॉप्सिस रीडिंग. कहां कहां से क्वेश्चन पूछे आपको समझ में भी नहीं आएगा इफ यू हैव नॉट रेड द सिनॉप्सिस प्रॉपरली. तो अच्छे से सिनॉप्सिस दो तीन बार जितनी बार आप कर सकते हो रीड करो बस उसको. एमसीक्यूज इज समथिंग विच यू कैन मैनेज इफ यू नो द सिनॉप्सिस इन एंड आउट, कोई इश्यू ही नहीं होने वाला है. 39. टू स्टेटमेंट्स गिवन, बोथ CaCl2.6H2O एंड MgCl2.8H2O. वापस यहाँ गड़बड़ है. अंडरगो डिहाइड्रेशन ऑन हीटिंग. Mg will be more hydrated, calcium. हाँ, Mg will be more hydrated, calcium will be less hydrated. ये 8 और ये 6. ये एक बार मैं वेरीफाई कर लेता हूँ. ठीक है, we'll go as per what is given. So both calcium chloride .6H2O and magnesium chloride .8H2O undergo dehydration on heating. True or false? हमने किया है. False. False. What's the difference and what would be correct statement? Mg undergoes but Ca doesn't undergo. Mg undergoes. Mg loses the water. मतलब MgCl2 dehydrate होता है? नहीं. कैल्शियम का क्लोराइड डिहाइड्रेट होता है, एमजी का नहीं होता है. एमजी हाइड्रोलाइसिस, और जब हाइड्रोलाइज होगा तो हाइड्रोक्साइड बनेगा और एचसीएल बनेगा. एंड द सॉल्यूशन वुड बी एसिडिक बिकॉज ऑफ द मोर कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एचसीएल. और इस केस में ये CaCl2+6H2O डिहाइड्रेट हो जाएगा. सो एमजी एक्चुअली अंडरगो हाइड्रोलिसिस एंड कैल्शियम का क्लोराइड अंडरगो डिहाइड्रेशन. तो दोनों डिहाइड्रेट करता है वो तो डेफिनेटली गलत स्टेटमेंट है. करेक्ट स्टेटमेंट ये रहेगा. ठीक है, ये भी पैराग्राफ में हमने डिस्कस किया है. देन बेरिलियम ऑक्साइड इज एम्फोटेरिक वेयर एज ऑक्साइड्स ऑफ अदर एलिमेंट्स इन द सेम ग्रुप आर एसिडिक. बेरिलियम ऑक्साइड एम्फोटेरिक है लेकिन बाकी ऑक्साइड्स बेसिक होने चाहिए, एसिडिक नहीं. तो दोनों ही स्टेटमेंट फॉल्स है. The correct answer is B. Now look at 41st. It's about the uses of the metals, alkaline earth metals. Now ये पूरा paragraph में दिया हुआ है, उस paragraph में से चुन चुन के they have made this MCQ. So beryllium, if you have read the uses perfectly, you should be able to correctly match. Beryllium. Windows of X-ray tubes. Magnesium. Bombs and signals. Bombs and signals. Incendiary. मतलब magnesium का जो powdered form रहता है वो use करते हैं in incendiary bombs and signals. मतलब immediate जो explode हो सकता है. So third one. Then calcium. Extraction of metals. जो metallurgy में आपने पढ़ा भी होगा. And radium obviously is used in the treatment of cancer. ठीक है, अब मान लो radium आपको पता था तो just look at the options. We have got the answer. है ना? Yes sir. ठीक है, तो ऐसे question छोड़ मत देना. At least एक या दो भी आपको match बराबर से आ गया. If you're lucky, एक से ही आंसर आ जाएगा. जैसे इस ऑप्शन में देखो, डी का वन इज ओनली इन ऑप्शन ए.
एंड दैट इज 100% करेक्ट. सो डायरेक्टली आंसर मार्क करके आगे बढ़ो, ज्यादा और दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं है. बाकी का मैच किया है, चार मार्क ले लो, खत्म करो. 44th. Among the statements 1 to 4, the correct ones are: beryllium has smaller atomic radius compared to magnesium. True. Of course, true. Yes. Beryllium ka atomic size chota hai because round the group badhte jata hai. Beryllium has higher ionization enthalpy than aluminium. True. So if we compare, here we have beryllium, then boron, and then aluminium. ठीक है, इन दोनों का diagonal relation भी है, हाँ कि नहीं? Yes, sir. So aluminium का ionization enthalpy अगर compare करें तो काफी कम था because of its metallic nature. ठीक है, तो beryllium और aluminium में comparatively beryllium का ionization enthalpy ज्यादा होता है, मतलब 2 is definitely a correct statement. चार्ज बाई रेडियस रेशियो, जिसको पोलराइजिंग पावर भी बोलते हैं, चार्ज बाई रेडियस रेशियो ऑल्सो कॉल्ड पोलराइजिंग पावर ऑफ बेरिलियम इज ग्रेटर देन दैट ऑफ एल्यूमिनियम. नो, कांट बी ट्रू बिकॉज चार्ज तो बेरिलियम का +2 है, एल्यूमिनियम का +3 है. दोनों का रेडियस बिकॉज ऑफ द डायगोनल रिलेशन इज ऑलमोस्ट सिमिलर, मतलब चार्ज के बेसिस पे बेरिलियम का पोलराइजिंग पावर कम होना चाहिए एल्यूमिनियम से, मतलब थर्ड गलत है. एंड बोथ बेरिलियम एंड एल्यूमिनियम मेनली फॉर्म कोवेलेंट कंपाउंड्स. ट्रू. ऑफ कोर्स बिकॉज ऑफ द हाई पोलराइजिंग पावर, सो द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन ए. 47. मैच द कॉलम विथ योर यूजेस. कैल्शियम का हाइड्रोक्साइड, अच्छा इसमें से कौन सा पता है वो डायरेक्टली मैच करो. थ्री इज ए बिकॉज दैट्स पीओपी, प्लास्टर ऑफ पेरिस का फॉर्मूला है, विच इज यूज्ड इन द कास्ट ऑफ स्टैचूज. और कुछ? विच कैन बी एन एंटासिड. 4. कैल्शियम कार्बोनेट अ बेस, फिर NaCl, ब्राइन सोल्यूशन, वॉशिंग सोडा में, वॉशिंग सोडा प्रिपरेशन, तीन तो डेफिनेटली मिल ही जाएगा. अब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड इज यूज्ड इन द व्हाइट वॉशिंग, तो ये एक यूज है. तो अगेन ऐसे टाइप के क्वेश्चन में दो अगर आप मैच कर पाए तो यू आर थ्रू, अगर इफ यू आर अनलकी तो दो जो मैच कर पाए वो दो ऑप्शन में भी दिखेंगे, तो थर्ड भी आपको प्रॉपरली मैच करना पड़ेगा. ठीक है, तो ऐसे केसेस में एटलीस्ट अगर दो मैच कर पाए तो यू कैन अटेम्प्ट द क्वेश्चन एंड यू कैन टेक अ चांस इफ यू डू नॉट नो द अदर टू ऑप्शंस, अदर टू मैच. ठीक है, तो इस केस में ऑप्शन बी. 48. बहुत कॉमन क्वेश्चन. व्हेन जिप्सम इज हीटेड टू 393 केल्विन इट फॉर्म्स. पीओपी. जिप्सम को अगर 393 केल्विन, रिमेंबर दिस टेम्परेचर, जिप्सम के लिए 393 केल्विन पे इट विल लूज 1.5 मोल्स ऑफ वाटर एंड विल फॉर्म CaSO4.5H2O. बट इफ दिस पीओपी इज हीटेड अबव 393 केल्विन देन इट लूजेस अनदर हाफ मोल ऑफ वाटर मॉलिक्यूल एंड फॉर्म्स द NHCaSO4, which is also called dead burnt plaster. So ये पूरा reaction का sequence है. 393 Kelvin याद रखो. 393 पे gypsum is converted to POP. Above that, it's converted into dead burnt plaster. So the answer here is A. 51. Again a very common question. The structures of beryllium chloride in the solid state and vapor phase respectively are सॉलिड स्टेट में बेरिलियम का क्लोराइड एग्जिस्ट इन द चेन फॉर्म, क्लोरोब्लिस्ड डाइमर के फॉर्म में ही एग्जिस्ट करता है लेकिन पॉलीमेरिक होता है लाइक दिस. ठीक है,
और वेपर फेज में इट एग्जिस्ट एज अ डाइमर. सो डाइमर में क्या होता है, बेरिलियम फॉर्म्स टू बॉन्ड्स विद द क्लोरीन. यहाँ पर भी बेरिलियम क्लोरीन क्लोरीन एंड हियर द क्लोरीन डोनेट्स इट्स लोन पेयर लोन पेयर. अब रिमेंबर व्हेनेवर देयर इज क्लोरीन इन द ब्रिज इट विल बी व्हाट टाइप ऑफ बॉन्ड, थ्री सेंटर टू इलेक्ट्रॉन या टू सेंटर टू इलेक्ट्रॉन? टू सेंटर टू इलेक्ट्रॉन. क्लोरीन अगर रहेगा ना तो ये नॉर्मल बॉन्ड है, नॉर्मल मतलब टू सेंटर टू इलेक्ट्रॉन. लेकिन जब भी हाइड्रोजन रहेगा ब्रिज में इट विल ऑलवेज फॉर्म अ PC2E बनाना बॉन्ड सिमिलर टू डाइबोरेन वाला कंपाउंड. ये डिफरेंस याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है. बेरिलियम का क्लोराइड सॉलिड स्टेट में पॉलीमेरिक होता है, वेपर फेज में डाइमेरिक होता है. क्लोरीन अगर ब्रिज में आता है तो 2C2E बॉन्ड बनता है, ओनली इफ इट इज हाइड्रोजन इट विल फॉर्म 3C2E वाला बॉन्ड, ठीक है. अल्यूमिनियम क्लोराइड ऑल्सो एग्जिस्ट एज अ डाइमर एंड इन दैट केस इट फॉर्म्स नॉर्मल बॉन्ड्स ओनली. जब भी क्लोरीन होगा याद रखना नॉर्मल बॉन्ड्स बनेगा. ऐसे भी क्वेश्चंस आते हैं, करेक्ट? यस. 59. द करेक्ट ऑर्डर ऑफ सॉल्युबिलिटी ऑफ अल्कलाइन अर्थ मेटल सल्फेट्स इन वाटर इज डाउन द ग्रुप डिक्रीजेस. सो इट विल बी बेरिलियम मैग्नीशियम कैल्शियम स्ट्रॉन्शियम बेरियम. बेरिलियम तो दिया नहीं है तो आंसर इज ऑप्शन ए. सिर्फ अगर हाइड्रोक्साइड्स या फ्लोराइड्स आता तो ऑर्डर उल्टा होता, ठीक है. और सल्युबिलिटी में जनरली हमेशा याद रखना इफ अ पर्टिकुलर कंपाउंड इज मोर सल्युबल इट विल बी ड्यू टू हाई हाइड्रेशन एंथैल्पी डोमिनेटिंग द लैटिस लैटाइस एंथैल्पी. हमेशा याद रखना, ठीक है. 62. ओके, 62nd में द करेक्ट ऑर्डर ऑफ थर्मल स्टेबिलिटी ऑफ हाइड्रोक्साइड्स. सो जनरली द स्टेबिलिटी ऑर्डर ऑफ द अल्कली मेटल सॉल्ट्स गोज ऑन इंक्रीजिंग. जो लिथियम के सॉल्ट्स होते हैं वो अनस्टेबल होते हैं, दे आर नॉट दैट स्टेबल टू हीट. दैट इज व्हाई Li2CO3 कैन डीकम्पोज टू गिव ऑक्साइड एंड CO2. बट सोडियम पोटेशियम रुबेडियम सीजियम इनके कार्बोनेट्स तो डीकम्पोज ही नहीं होते. दीज आर द फोर सॉल्ट्स विच आर सो वेरी स्टेबल दैट दे नेवर डीकम्पोज. तो जनरली स्टेबिलिटी का ऑर्डर डाउन द ग्रुप बढ़ता है, ठीक है. अब इसमें कोई एक्सेप्शन नहीं है, इसलिए हाइड्रोक्साइड्स के लिए भी बेरियम का हाइड्रोक्साइड वुड बी मोस्ट स्टेबल टू हीट एंड दैट्स व्हाई द आंसर इज ऑप्शन सी. इसमें सॉल्युबिलिटी का एक्सेप्शन मत लगाना, हाइड्रोक्साइड्स है, प्लीज डोंट अप्लाई द एक्सेप्शन ऑफ द सॉल्युबिलिटी ऑर्डर. फाइन. 73. अ मेटल एम रेडिली फॉर्म्स इट्स सल्फेट MSO4. आई थिंक दिस मच इज इनफ टू आंसर. Options are alkaline earth metals and out of them a metal M readily forms its sulfate MSO4. आगे बढ़ने की जरूरत है. B. It's beryllium because उसका hydration power सबसे ज्यादा है. अब अगर verify करना है तो आगे पढ़ लो. Which is water soluble. We know that solubility is high for the beryllium sulfate. It forms its oxide which becomes inert on heating. बेरिलियम का ऑक्साइड ब्रेक डाउन नहीं करता है. इट फॉर्म्स एन इनसॉल्युबल हाइड्रोक्साइड व्हिच इज BuOH ट्वाइस व्हिच इज सॉल्युबल इन NaOH सॉल्यूशन देन M इज. तो बाकी सारा इंफॉर्मेशन जस्ट वेरीफाई करने के लिए है, बट अगर आप पहला पार्ट रीड करते हो तो आपको आंसर मिल जाता है दैट इट्स बेरिलियम ओनली. ओके, एनी अदर डाउट्स अपार्ट फ्रॉम व्हाट आई पिक? Because a metal M readily forms its sulfate, which is water soluble. Now, in sulfates, yeah, all the other salts, the solubility goes on decreasing, na?
बेरिलियम का सॉल्ट इज हैविंग द हाईएस्ट सॉल्युबिलिटी. ओके समझा. हाँ तनिष्क, एनी अदर डाउट? नो सर. ओके चलो स्टार्टिंग विथ पी ब्लॉक एलिमेंट्स. The favorite part about diborane. Second question. Given below are the statements about diborane. Diborane is prepared by the oxidation of NaBH4 with I2. Yes. It's a well-known preparation wherein you will get NaI plus B2H6. So, ye preparation method correct hai. Each atom, boron atom, is in sp2 hybridized state. No. No, because diborane compound में क्या होता है, यहाँ पर boron is surrounded with 3 hydrogen and there is another borane compound surrounded with 3 hydrogen. और यहाँ पर आपका 3 center 2 electron bridge bonds बनता है, ठीक है? तो boron 4 bonds बनाता है, मतलब दोनों boron यहाँ पर कौन सा hybridization में है? sp3. sp3 में होता है. ठीक है, तो ये फॉल्स है. डाइबोरेन हैज वन ब्रिज्ड 3 सेंटर 2 इलेक्ट्रॉन बॉन्ड. नो फॉल्स. दो होते हैं तो ये भी फॉल्स है. एंड डाइबोरेन इज अ प्लेनर मॉलिक्यूल. फॉल्स. फॉल्स. तो इसमें एक ही स्टेटमेंट करेक्ट है एंड दैट्स ए. दैट्स व्हाई द आंसर टू दिस क्वेश्चन इज डी. अच्छा डाइबोरेन के बारे में ही फिफ्थ वाला क्वेश्चन देख लो. द करेक्ट स्टेटमेंट अबाउट B2H6 इज terminal BH bonds have less P character when compared to bridging bonds. ये वाला जो BH bond है, ये terminal BH bonds है. उसमें they are saying that it has less P character as compared to the bridge bonds का BH bond. Any idea about this? अच्छा आगे के ऑप्शंस देखो. द टू BHB बॉन्ड्स आर नॉट ऑफ सेम लेंथ. BHB आर नॉट ऑफ सेम लेंथ. फॉल्स. ये तो फॉल्स है. इट्स फ्रेगमेंट BH3 बिहेव्स एज अ ल्यूइस बेस. फॉल्स. बिकॉज़ इट्स अ ल्यूइस एसिड एंड ऑल BHB एंगल्स आर ऑफ 120 डिग्री. फॉल्स. फॉल्स. अब आपको पता चलता है कि BCD फॉल्स है तो ए करेक्ट होने वाला है. ठीक है, तो इवन इफ यू आर नॉट श्योर अबाउट ऑप्शन ए, बाकी ऑप्शंस रीड करो. ठीक है, सो नेवर लीव अ क्वेश्चन जस्ट बिकॉज यू डोंट नो अबाउट द फर्स्ट ऑप्शन. ये गलती भी बहुत सारे स्टूडेंट्स करते हैं, इसके बारे में तो पता ही नहीं है, छोड़ देते ये क्वेश्चन. नेवर लीव अ क्वेश्चन अनलेस एंड अंटिल यू रीड ऑल द 4 ऑप्शंस. ठीक है, ये सारे टैक्टिक्स हैं जो आपको अप्लाई करने हैं. बाय द वे इसका रीजन भी मैं बता देता हूं. यहां पर जो टर्मिनल का BHB यानी सॉरी नॉट BHB HBH बॉन्ड है, दिस वन, लेट्स से दिस इज θ1 एंड जो इंटरनल बॉन्ड है HBH जहां पे ब्रिज हाइड्रोजन है उसको θ2 बोलते हैं. ठीक है, अब यहां पर ब्रिजिंग की वजह से जो θ2 वाला एंगल है दैट इज लेसर एज कंपेयर टू द टर्मिनल हाइड्रोजन वाला बॉन्ड्स, मतलब θ1 इज ग्रेटर देन θ2. ये याद रखना इंपॉर्टेंट है. व्हाई? बिकॉज ब्रिजिंग की वजह से और जो स्पेशल बॉन्ड बनता है ना उसकी वजह से यहां पर θ2 थोड़ा डिक्रीज हो जाता है. सो θ1 इज फाउंड टू बी ग्रेटर देन θ2. एग्जैक्टली अगर बात करूं तो ये 120 डिग्री होता है θ1 और इंटरनल जस्ट अबाउट 97 डिग्री होता है. अब फंडा समझो, बॉन्ड एंगल इज डिपेंडेंट ऑन द परसेंटेज ऑफ व्हाट कैरेक्टर, एस या पी? डायरेक्टली टू एस एंड इनवर्सली टू पी. हाँ, बॉन्ड एंगल इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द परसेंटेज ऑफ एस कैरेक्टर एंड इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द परसेंटेज ऑफ पी कैरेक्टर. ठीक है, अगर आपको ध्यान रहेगा तो sp3 का बॉन्ड एंगल विथ 109 डिग्री 28 मिनट्स हैज परसेंटेज एस 25, बट sp में बॉन्ड एंगल 180 डिग्री होता है और परसेंटेज ऑफ एस बढ़ जाता है दैट इज 50%. सो दिस रिलेशन इज अंडरस्टूड? यस सर. यस सर.
अगर थीटा वन ज्यादा है तो उसका परसेंट ऑफ पी कम रहेगा, मतलब फर्स्ट वाला ऑप्शन अब वेरीफाइड है, जस्टिफाइड है, इट्स करेक्ट. अंडरस्टूड. डाइबोरिन के बारे में काफी सारे क्वेश्चंस आ चुके हैं, प्लीज रिमेंबर ऑल दीज फैक्ट्स एंड द थिंग्स विच विथ रिलेटेड टू द स्ट्रक्चर. चलो सेवेंथ वन. The reaction of H3N3B3Cl3, which is a compound A, with LiBH4 in tetrahydrofuran gives inorganic benzene. What's inorganic benzene? Borazine. Borazine. Having a formula? B3N3H6. Again, further the reaction of A with C leads to H3N3B3 amethrize. So compounds B and C respectively are. So B तो समझ में आ ही गया था, बोरोजीन है. अब अगर A और जो कंपाउंड बन रहा है उसको देखोगे तो there is a replacement of chloride with methyl groups. All the three chlorine are replaced by the methyl groups. Which compound can do that? Methyl bromide or methyl magnesium bromide? Magnesium group. The Grignard reagent. Direct halides में displacement नहीं होता ना, but Grignard में क्या होगा, MgBr can easily take away the Cl to form MgBrCl and then the chlorine could be substituted by the methyl group. आ रहा है समझ में एवरी वन? H3N3B3Cl3, I want to convert it into H3N3B3ME3. इसे क्या समझ में आया कि डिस्प्लेसमेंट हो रहा है क्लोरीन मिथाइल ग्रुप से, ठीक है. तो इसको मिथाइल ब्रोमाइड के साथ रिएक्ट करने पर ये डिस्प्लेसमेंट डेफिनेटली नहीं होगा, ठीक है. बट मिथाइल मैग्नीशियम ब्रोमाइड यूज करने पर इट कैन इजीली डू द रिप्लेसमेंट बिकॉज इट कैन गिव अवे MgBr and Cl का 3 moles और यहाँ पे कंज्यूम भी 3 moles होगा, ठीक है. सो द आंसर इज ऑप्शन सी. Eighth one, diborane reacts independently with oxygen and water to produce. Oxygen ke saath, what does it give? B2O3. It's oxide and? H2. H2O. Hydrogen, oxygen hai, toh paani toh banega. And B2H6 hydrolyzed जब होता है तो it can give orthoboric acid. It's oxy acid, orthoboric acid. ठीक है, और यहां पर hydrogen release होता है. यहां पर याद रखना there is release of hydrogen because ये hydrolysis कर रहा है तो oxy acid के साथ H2. वरना generally हमने क्या देखा है, salts पानी के साथ hydrolyze होकर अपना oxy acid बना देता है, that's it. बट यहाँ पर एक गैस रिलीज हो रहा है एंड दैट्स हाइड्रोजन गैस. दिस कैन ऑल्सो बी अ क्वेश्चन विच कुड बी आस्क्ड. सो एनीवेज यहाँ पर तो आपको सीधा मेन प्रोडक्ट्स पूछा है, सो इट्स B2O3 एंड द ऑर्थोबोरिक एसिड दैट इज H3BO3 एंड हेंस द आंसर इज ऑप्शन बी. 11th फैक्चुअल है, द एमोर्फस फॉर्म ऑफ सिलिका इज कॉल्ड काइसलगर. काइसलगर किसलगर जो भी बोलो. तो जो क्रिस्टलाइन फॉर्म्स है उसमें सीक्यूटी करके याद दिया था, सीक्यूटी क्रिस्टलाइट क्वार्ट्ज एंड ट्राइडिमाइट. सीक्यूटी आर क्रिस्टलाइन फॉर्म्स, एमोर्फस फॉर्म के लिए किसलगर होता है, ठीक है. तो ये भी ध्यान रखना. आगे 13 शुड बी अ वेल नोन कॉन्सेप्ट, द करेक्ट स्टेटमेंट अमंग द फॉलोइंग. So it's about SiH3 thrice, the silyl group bonded to the nitrogen versus the trimethyl nitrogen. Chalo, iska fact pehle batao, uske baad MCQ dekhte hain. Yes. Trisilyl is planar and less basic. Ha, because availability of d orbitals, so there is back bonding from N to Si. Super, super.
नाइट्रोजन और सिलाइल ग्रुप जब होता है तो इसका लोन पेयर बैक बॉन्डिंग में इन्वॉल्व हो जाता है. बिकॉज ऑफ दैट द अवेलेबिलिटी ऑफ द लोन पेयर डिक्रीजेस एंड बैक बॉन्डिंग की वजह से इट एक्वायर्स अ प्लेनार स्ट्रक्चर. तो यहां पर ट्राइसिलाइल नाइट्रोजन इज प्लेनार whereas trimethylamine as expected is pyramidal. ठीक है, इसमें हाइब्रिडाइजेशन की भी अगर बात करें तो प्लेनारिटी की वजह से ये sp2 हो जाता है और ये sp3 ही रहता है. ये वाला कंपाउंड लेस बेसिक होता है क्योंकि बैक बॉन्डिंग हो जाता है और यहां पर ये कंपाउंड ज्यादा बेसिक हो जाता है. सो दीज आर द थ्री इंपॉर्टेंट थिंग्स टू रिमेंबर अबाउट दिस कंपेरिजन, द ट्राइसिलाइल नाइट्रोजन वर्सेज ट्राइमिथाइल अमाइन. ठीक है, so the answer is option C, the trisilyl nitrogen is planar and less basic. Clear? 19, the chloride that cannot get hydrolyzed is, it's about the group 14 ka tetrachlorides. Kaun hydrolyze nahi karega? CCl4. Because of? Because of no d orbital, absence of the vacant d orbitals. Group 14 या कोई भी group का second period के elements doesn't have the vacant d orbitals. ठीक है, ये ध्यान रखना. Next 21, the hydride that is not electron deficient is diborane, aluminium hydride, silicon hydride या gallium hydride. Not electron deficient. Odd man out ढूंढोगे तो भी आंसर मिल जाएगा. SiH4. Because बाकी तीनों ऑप्शंस जो है दे आर फ्रॉम द ग्रुप 13 एंड ग्रुप 13 के हाइड्राइड्स इलेक्ट्रॉन डेफिशियंट होते हैं बिकॉज ऑफ 6 इलेक्ट्रॉन्स इन द वेकेंट शेल. ग्रुप 14 के जो हाइड्राइड्स होते हैं वो इलेक्ट्रॉन प्रिसाइज बोले जाते हैं. रिमेंबर, बिकॉज ये ऑक्टेट इज कंप्लीट दे आर इलेक्ट्रॉन प्रिसाइज. और 15, 16, 17 बिकॉज ऑफ द लोन पेयर अवेलेबिलिटी दे आर कंसिडर्ड एज इलेक्ट्रॉन रिच. रिच, बस वही फंडा था यहाँ पर जो पूछा था. सो द आंसर इज ऑप्शन सी. 24th, when a metal M is treated with NaOH, a white gelatinous precipitate X is obtained, which is soluble in excess of NaOH. Compound X, when strongly heated, gives an oxide, which is used in chromatography as an adsorbent. Then the metal M is? Zinc. Zinc ho sakta hai, lekin because of some statement, zinc is not correct. Aluminium. Sabse pehle, which two options you can rule out and why? Metal M treated with NaOH indicates that the metal has to be amphoteric. सारे metals acid के साथ तो react कर सकते हैं but base के साथ खाली amphoteric metals react करते हैं. तो calcium और iron तो rule out हो गए. ठीक है, तो zinc, aluminium दोनों correct option है अब तक. Which is soluble in excess NaOH, true for both of them. Now, compound X, when heated strongly, gives an oxide which is used in chromatography as an adsorbent. If you remember, chromatography mein, the common adsorbent used was alumina, Al2O3. So, jo oxide ki baat kar rahe hai, wo Al2O3 hai. Jo hydroxide hai, wo AlOH thrice hai. Aur jo metal hai, that will be aluminium and not zinc. Gautam, is that clear? Yes, sir. ठीक है, तो दो ऑप्शंस अगर रूल आउट कर दिए उसके बाद क्रोमेटोग्राफी वाला फैक्ट अगर आपको ध्यान है देन डेफिनेटली द आंसर इज अल्यूमिनियम. फाइन. 30th, द नंबर ऑफ एस डबल बॉन्ड ओ एंड एस ओ एच बॉन्ड्स प्रेजेंट इन पर ऑक्सो डाइसल्फ्यूरिक एसिड एंड पाइरोसल्फ्यूरिक एसिड रिस्पेक्टिवली आर. नाउ ऑक्सी एसिड्स इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट. मैं ऑक्सी एसिड्स पे काफी स्ट्रेस कर चुका हूं और इसके ऊपर क्वेश्चंस आ भी चुके हैं स्ट्रक्चर रिलेटेड. ठीक है, तो यू शुड नो ऑल द स्ट्रक्चर.
So if I want to draw peroxy disulfuric acid, what should I start with? SOOS. The sus linkage. Then? OH-OH on both sides. Sulfur ke saath OH-OH on both the sides. And then this was the Marshall's acid having the formula H2S2OH. So the remaining oxygen will be joined to sulfur by double bonds. Whereas pyrosulfuric acid is simply one oxygen less and it's called oleum. और इसमें सॉस लिंकेज होता है जो पायरो कंपाउंड्स का फेमस लिंकेज है. ठीक है, तो नंबर ऑफ एच डबल बॉन्ड ओ बॉन्ड्स में तो कोई फर्क नहीं आने वाला है. ठीक है, तो एच डबल बॉन्ड ओ बॉन्ड्स विल बी फोर इन बोथ द कंपाउंड्स, बट एस ओ बॉन्ड्स फर्स्ट में कितने हैं? एस ओ एच, सॉरी एस ओ एच, वो भी दो ही है दोनों में, right? Yes, sir. So the answer is option A. By the way, ये oxy acid को पढ़ाते time मैंने पूरा एक sequence बताया था. For S2ON, two negative ions, where N ranges from 2 to 7, 2 to 8, Marshall तक जाता है ना, 2 to 8, right? Yes, sir. And the sequence of the oxy acids to be remembered were thio, thio, dithio, pyro, dithio, pyro. And peroxy. Thio, thio, dithio, pyro, and peroxy. अब जो पहले वाला है वो us acid है, दूसरे वाला ic acid है. पहले वाला us, दूसरे वाला ic acid है. ठीक है? And with that, सारे linkages भी मैंने बताए थे, जैसे if you have a thio compound, then you should start with S double bond S. S double bond S, जिसमें ऊपर वाला S will always have an oxidation state of minus. इसमें दो different oxidation states होते हैं, ध्यान रखना. Thio में ये वाला जो part है उसका -2 रहता है, और दूसरे sulfur का आप calculate कर सकते हो depending on if it is thio sulfurous या thio sulfuric. ठीक है, फिर dithio के लिए the linkage is S single bond S. SS linkage. Pyro is sus linkage and peroxy is sus linkage. ठीक है, इसमें खाली एक exceptional structure है, that's H2S2O5 का. Order के हिसाब से ये कौन सा compound होना चाहिए? Thio, thio, dithio and pyro. So it should have what linkage? Sus linkage. Sus. लेकिन actually इस structure में sus नहीं है. क्या लिंकेज होता है? S single bond S. SS लिंकेज होता है, ये याद रखना. इसके ऊपर क्वेश्चन आ गए तो कंफ्यूजन आ जाएगा, बिकॉज कौन से टाइप के बॉन्ड्स है, कितने बॉन्ड्स है, कितने पाई है, कितने सिग्मा है, ये सब पूछेंगे तो गड़बड़ हो जाएगा. तो SS लिंकेज होता है, फिर OH, OH, उसके बाद डबल बॉन्ड O, डबल बॉन्ड O. अब इंस्टेड ऑफ दैट ऑक्सीजन इन द मिडल, वन ऑफ द सल्फर इज एक्चुअली जॉइंड टू ऑक्सीजन बाय द डबल बॉन्ड. This is the stable structure of H2S2O5 as compared to the expected compound having the sus linkage. So, ये ध्यान रखना है. बस बाकी पूरा पार्ट तो सिंपल है, right? Next, 33rd. In the context of Hall-Herold process used in the extraction of aluminium, which of the following statement is false? So Hall-Herold अपने metallurgy में पढ़ा है. So option A, aluminium 3+ is reduced at the cathode to form Al. अरे हाँ कि नहीं? True. Aluminium reduce होता है into Al metal. Na3AlF6 serves as electrolyte. What was the electrolyte in Hall-Herold process? ये पढ़ा है कि नहीं तुम लोगों? अलूमिना इलेक्ट्रोलाइट था, और इसके साथ ये बेयर्स प्रोसेस का ही पार्ट है एक्चुअली.
This electrolysis process is basically the Hall-Herold process. Clear? Hello? Yes, sir. So alumina was the electrolyte which was mixed with Na3AlF6 called as? Cryolite. And some amount of? Fluorspar, that is CaF2. And these two compounds were actually added in order to decrease the melting point of alumina and also increase the conductivity of the compound. Decrease the melting point and increase the conductivity. Okay. So Na3AlF6 electrolyte nahi hai. So incorrect statement pucha tha. False statement. Wo to answer B hai. Yani baki options correct hai. CO and CO2 are produced in this process. Yes, because jo oxygen release hota hai, that attacks the carbon ya graphite electrodes used in the electrolytic process, which converts it into CO and CO2. And then alumina is mixed with calcium fluoride ya fluorspar, which lowers the melting point of the mixture and brings conductivity. So ye sab correct statements ho gaye. 36, boron cannot form which of the following ions? A. And the reason is? Max 4. The max covalency is 4. In fact, the max covalency of all second period elements is 4. It cannot expand its covalence beyond 4 because of the? Absence of vacant d orbitals. Absence of vacant d orbitals. Super. 37. The bond dissociation energy of BF in BF3 is 646 kilojoule per mole, whereas that of CF is 515. The correct reason for higher BF bond dissociation energy as compared to CF is? Looking at BF3, what is the concept you should know? Back bonding. Bas ye concept ko ab dhyan rakho, fir answer mil hi jayega aapko. तो BF3 कंपाउंड में ये प्लेनारिटी वाला कंपाउंड रहता है, ठीक है? तो फ्लोरीन का जो लोन पेयर है दैट गेट्स इन्वॉल्वड इन द बैक बॉन्डिंग विद द बोरॉन एटम, बिकॉज ऑफ विच यहाँ पर एक पाई बॉन्ड बन जाता है. तो इसका जो हाइब्रिड स्ट्रक्चर है कुछ ऐसा दिखाई देता है, एंड इन दैट केस द बॉन्ड ऑर्डर इज इक्वल टू 4/3 या 4/3. बट CF4 में तो अपना बॉन्ड ऑर्डर नॉर्मल 1 ही है, ठीक है? तो ऑब्वियसली इसको तोड़ने के लिए बिकॉज ऑफ हाई बॉन्ड ऑर्डर ज्यादा एनर्जी लगेगा, बिकॉज बॉन्ड ऑर्डर इज प्रोपोर्शनल टू द बॉन्ड स्ट्रेंथ, इज ऑल्सो प्रोपोर्शनल टू द बॉन्ड एनर्जी, बट इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द बॉन्ड लेंथ. सो द आंसर इज सी. Significant PPI interaction between B and F in BF3, where there is no possibility of such interaction between carbon and fluorine in CF4. Now, isi ki wajah se, if we talk about the Lewis base strength, then what was the order for that? ये बैक बॉन्डिंग में इन्वॉल्व हो जाता है, उसकी वजह से द बोरॉन का इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी एक्चुअली रिड्यूसेस. सो नाउ दिस BF3 इज नॉट अ गुड ल्यूविस बेस, बट जैसे जैसे आगे जाएंगे बोरॉन और आयोडीन में साइज का बहुत ज्यादा डिफरेंस हो जाएगा, तो उसमें बैक बॉन्डिंग इफेक्टिव नहीं होगा. बोरॉन अभी भी इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, इसीलिए वो अच्छा ल्यूविस. सॉरी मैंने क्या लिखा है, सॉरी My bad. So acidic strength jo hai, that will be having the order Bi3 greater than BBr3 greater than BCl3, and the least will be BF3. Very, very important order. Lewis acidic strength order. Next, 47. Aluminium chloride exists as dimer Al2Cl6 in solid state as well as in solution of non-polar solvents such as benzene.
When dissolved in water, it gives. C. C. अब यहाँ पर ना काफी बार स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन होता है, इज इट द हाइड्रोक्साइड कॉम्प्लेक्स विच इज फॉर्म्ड या फिर द वॉटर या एक्वा कॉम्प्लेक्स विच इज फॉर्म्ड. नाउ दिस डाइमर इज डिसॉल्व्ड इन वॉटर नॉट इन द बेस, सो विच वुड बी द करेक्ट कॉम्प्लेक्स? विल द एल्यूमिनियम आयन गेट हाइड्रेटेड और इट विल गेट कोऑर्डिनेट विद द हाइड्रोक्साइड? नमन डिफरेंस समझा? यस सर. तो ध्यान रखना कि व्हेन द एल्यूमिनियम का क्लोराइड एज अ डाइमर या नॉर्मल AlCl3 भी पूछा इज डिसॉल्व्ड इन वाटर इट विल फॉर्म द एक्वा कॉम्प्लेक्स. पानी मतलब एक्वा, और NaOH में बोला तो फिर हाइड्रोक्साइड कॉम्प्लेक्स. सिंपल है ना? यस और नो? तो आंसर बी होगा, नॉट सी. नेक्स्ट इज 51. The number of non-ionizable hydrogen atoms present in the final product obtained from the hydrolysis of PCl5 is. Now, what was the statement to remember the reaction for hydrolysis of PCl5? Produces acid in the same oxidation state. Perfect. PCl5 या फिर जो salts है उसका hydrolysis oxy acid देता है. And the oxy acid is always going to be in the same oxidation state, मतलब +5 में orthophosphoric acid बनेगा plus HCl. अब पूछा है कि इसमें non-ionizable hydrogen कितने हैं? Zero. Zero. Because phosphoric acid is the strong acid, जो तीनों के तीनों H ionize कर देंगे. ठीक है, तो नॉन आयोनाइजेबल एक भी नहीं रहता है, तो आंसर ए है. अच्छा, इनफैक्ट यहाँ पर एसिड स्ट्रेंथ इफ आई कंपेयर फॉर हाइपोफॉस्फोरस, फॉस्फोरस एंड फॉस्फोरिक, देन व्हाट इज द ऑर्डर? हाइपोफॉस्फोरिक एसिड जो है वो स्ट्रॉन्गर एसिड होता है एज कंपेयर टू फॉस्फोरस एंड फॉस्फोरिक एसिड. दिस इज द रिवर्स ऑर्डर ऑफ व्हाट वी एक्सपेक्ट. H3PO4 इन टर्म्स ऑफ आयोनाइजेबल हाइड्रोजन मैक्स स्ट्रेंथ है उसका, लेकिन क्या होता है H+ निकलने के बाद इट गेट्स इन्वॉल्व इन द बैकबॉन्डिंग एंड बिकॉज ऑफ दैट द स्टेबिलिटी ऑफ द अनायन विच इज फॉर्म्ड आफ्टर द रिलीज ऑफ द H+ is lesser in case of H3PO4. But H3PO2 में वो जो anion या conjugate base जिसको बोलते हैं वो काफी ज्यादा stable हो जाता है. इसीलिए हम बोलते हैं ना कि for a strong acid its conjugate base need to be very very stable. H3PO4 का conjugate base इतना ज्यादा stable नहीं होता है. समझा? Remember this, हाँ? इसका order भी पूछा हुआ है, याद रखो. एक्सेप्शनल है तो याद रखना ही है. 56. द ऑक्साइड विदाउट नाइट्रोजन नाइट्रोजन बॉन्ड इज N2O4, N2O, N2O5, N2O3. N2O5. बिकॉज इट हैड विच लिंकेज? नॉन लिंकेज होता है. ठीक है, तो स्ट्रक्चर्स याद रखना बहुत सिंपल है. नाइट्रोजन डाइऑक्साइड की अगर बात करें तो इट वाज हैविंग डबल बॉन्ड एंड कोऑर्डिनेटेड विथ O एंड वन इलेक्ट्रॉन एज अ रेडिकल. बिकॉज ऑफ दिस रीजन NO2 वाज बिकॉज ऑफ द रेडिकल और द फ्री इलेक्ट्रॉन. NO2 इज पैरामैग्नेटिक और इसीलिए यहाँ पर ये इजिली डाइमराइज करके N2O4 बना सकता है. अब इसी के बीच में अगर ऑक्सीजन लगा दो तो N2O5 बन जाएगा. ठीक है, और इसके कुछ प्रॉपर्टीज मैंने दिए थे ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन के लिए, जो पूरा 5 या 6 स्टेटमेंट्स है वो आपको ध्यान रखना है. ठीक है, सो द आंसर हियर इज ऑप्शन सी. अगेन ऑक्साइड्स वाला पार्ट और ऑक्सी एसिड्स वाला पार्ट प्लीज अंडरस्टैंड इट प्रॉपरली,
with reference to the structures. काफी बार पूछा गया है. 58. Which one of the following group 15 hydride is the strongest reducing agent? Group 15 hydrides. BiH3. इसका तो मैंने एकदम सिंपल वे में आपको निमोनिक दिया है. What is to be remembered for group 15 hydrides? Quick. SAR. SBR. 16 के लिए SAR है, इसके लिए SBR है, और R के साथ एक छोटा P भी था. So the first one is related to stability and solubility. Correct. S is related to stability and solubility, which goes on decreasing from nitrogen to bismuth. ठीक है, स्टेबिलिटी सॉल्युबिलिटी दोनों ही डिक्रीज होता है. देन बेसिक स्ट्रेंथ व्हिच इज मोस्ट बेसिक NH3 अमोनिया. और इसके पीछे रीजन कौन सा था? ड्रैगोज रूल. देन रिड्यूसिंग पावर एंड पॉइजनस नेचर गोज ऑन इंक्रीजिंग. बॉन्ड एंगल डिक्रीजेस. इनफैक्ट अमोनिया का सबसे ज्यादा है और बाकी सबका बॉन्ड एंगल्स इज नियर अबाउट 90 डिग्री बिकॉज दीज एलिमेंट्स एक्चुअली डू नॉट गेट इन्वॉल्व इन हाइब्रिडाइजेशन. वही तो ड्रैगोज रूल का फंडा था. राइट याद आ रहा है कि नहीं? एंड इसमें सबसे इंपॉर्टेंट था बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर विच वॉज एन एक्सेप्शन. किसका ज्यादा? SBNAP. SB के पहले भी BI. हाँ, BI का हाइड्राइड हैड द हाईएस्ट बिकॉज ऑफ स्ट्रॉन्गर वेंडर वॉल्स इंटरेक्शन. देन SBH3, फिर बीच में आता है अमोनिया, देन आर्सिन की फॉस्फीन. आर्सिन क्योंकि वो बड़ा साइज का है तो वेंडर वॉल्स स्ट्रॉन्गर होगा, फॉस्फिन छोटे साइज का है वेंडर वॉल्स वीकर होगा. खत्म. दिस इज अ सिंपल समरी ऑफ ऑल द प्रॉपर्टीज विच कुड बी आस्क्ड फ्रॉम ग्रुप 15 का हाइड्राइड्स. और 58 में अबाउट रिड्यूसिंग पावर पूछा था तो आंसर बी है. दिस इज हाउ यू शुड बी रिवाइजिंग, है ना, सब कुछ कवर हो जाता है. Then 59, the oxidation state of phosphorus in H4P2O7, H4P2O5 and H4P2O6 are. So H4P2O7, what's the name? This is the pyro compound in the +5 oxidation state. So kya naam aayega? Pyrophosphorus. पायरो फॉस्फोरिक एसिड है. एंड द मोमेंट आई से पायरो मतलब यू हैव टू स्टार्ट विथ पायरो पॉप लिंकेज बराबर. एंड देन जितने हाइड्रोजन है उतने OH. और अब ऑक्सीजन बचे दो, मतलब यहां पे डबल बॉन्ड हो. अब इसी में ऑक्सीजन निकाल दो, पॉप का ऑक्सीजन, तो H4P2O6 मिल जाएगा. एंड इसको क्या नाम दिया था? तुम लोग भूल गए हो क्या? H4P2O6 with a PP linkage. Hypophosphoric acid. Or H4P2O5 is also the pyro compound, but in the O5 is in the oxidation state of +3. So this was pyro phosphorus.
फॉस्फोरस एसिड, तो इसके स्ट्रक्चर में खाली फर्क आएगा कि डबल बॉन्ड और डबल बॉन्ड निकल जाएगा। अब इसमें बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं, जैसे हाउ मेनी पाई बॉन्ड्स आर प्रेजेंट इन द पाइरोफॉस्फोरिक एसिड, हाउ मेनी पॉप लिंकेजेस आर देयर, व्हाट इज द बेसिसिटी ऑफ दिस एसिड, बेसिसिटी चार होगा ना, पी ओ एच चार है तो चार बॉन्ड ये होंगे, राइट right, समझ में आ रहा है। तो यहाँ पे क्वेश्चन था द ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ फॉस्फोरस, तो ऑक्सीडेशन स्टेट तो सिंपल है, पाइरोफॉस्फोरिक में फॉस्फोरिक एसिड का ही ऑक्सीडेशन स्टेट होगा, पाइरोफॉस्फोरस में भी वही होगा, और इनके बीच में यहाँ पर पीपी लिंकेज वाले कंपाउंड का प्लस फोर होगा, तो इट विल बी फाइव, देन इसका पूछा है तो थ्री एंड देन फोर, फाइव थ्री फोर का ऑर्डर, ऑप्शन बी। क्लियर है? Yes, sir. 63rd, the pair of neutral oxides of nitrogen is simple. NO and N2O. NO and N2O, both are neutral oxides. In fact, तीन हमेशा याद रखवाता हूँ, NOCO N2O, nitrogen monoxide या nitric oxide, carbon monoxide and laughing gas. 64th, the number of ionizable hydrogen present in the product obtained from a reaction of phosphorus trichloride and phosphonic acid. What is phosphonic acid? Orthophospho. Rus ke rik? Rus. Phosphonic was the name given to hypophosphorus, H3PO2. And phosphonic is the name given to orthophosphorus. ठीक है, तो PCl3 और H3PO3, अब ये सारे रिएक्शंस भी दिए गए थे, उसको मैंने इतना अच्छे से करने नहीं बोला था, बट यहाँ पर एक क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है, तो अगर आपने देखा रहेगा, इफ यू रिमेम्बर देन इट्स योर लक, नहीं याद होगा तो फिर गए, बिकॉज देयर आर लॉट ऑफ रिएक्शंस टू अंडरस्टैंड द प्रिपेरेशन मेथड्स ऑफ दीज ऑक्सी एसिड्स, तो ये एक्चुअली था प्रिपेरेशन मेथड ऑफ H4P2O5, यानी पाइरो कंपाउंड का, ठीक है। तो अब ये क्वेश्चन में आयोनाइजेबल हाइड्रोजन इसका कितना है, तो हमने स्ट्रक्चर देखा था इसका, इट विल बी, इसमें एक और फर्क आ जाएगा, द पीओएच बॉन्ड्स का ऑक्सीजन वुड गेट एलिमिनेटेड, तो यहाँ पे दो पीएच बन जाएंगे और दो पीओएच बन जाएंगे, है ना, इसका आयोनाइजेबिलिटी विल बी इक्वल टू 2, so answer is D. 71, on heating, lead nitrate gives a brown gas A. Lead nitrate on heating gives a brown gas. What would be that brown gas? Nitric oxide. नाइट्रिक ऑक्साइड, सॉरी नाइट्रोजन डाइऑक्साइड। सारे नाइट्रेट्स हीट करने पर NO2 रिलीज करते हैं, तो NO2 ये वाला कंपाउंड होगा। फिर द गैस ऑन कूलिंग चेंजेस टू अ कलरलेस सॉलिड या लिक्विड बी, ऑन कूलिंग डाइमराइज हो जाएगा इनटू N2O4, एंड दिस N2O4 ऑन हीटिंग विद NO changes to a blue solid, which is the blue oxide of nitrogen? N2O5. N2O5? नहीं, N2O3. N2O3, ये भी एक famous reaction है. In fact, आप यहाँ पर ऐसे ध्यान रखो, NO2 plus NO gives you N2O3. Simple addition है. ठीक है, तो ये brown gas है, ये colorless है, और ये blue solid है. So oxidation number of nitrogen in the solid compound C is plus 3. So the answer is option C. ठीक है, तो तीन तीन reaction के related ये question था. 79. A metal A on heating in nitrogen gives a compound B.
B on treatment with water gives a colorless gas. When passed through CuSO4 gives a dark blue violet colored solution. A and B respectively are. Now metal on heating in nitrogen. पहले मेटल को देखो, सोडियम है, मैग्नीशियम है, बस दो ही है. तो कौन सा मेटल नाइट्रोजन में रिएक्ट करता है? मैग्नीशियम. मैग्नीशियम. अल्कली मेटल्स में लीथियम इज द ओनली एलिमेंट विच रिएक्ट्स विद नाइट्रोजन. एनिमल्स बिहेवियर में पढ़ा है यहाँ की नहीं? Yes, sir. देखो अप्रोच कैसा करना है. अ मेटल ऑन हीटिंग इन नाइट्रोजन, ऑप्शन में सोडियम और मैग्नीशियम. सोडियम रूल आउट कर सकते हो इफ यू नो दैट अल्कली मेटल्स में ओनली लीथियम रिएक्ट्स विद नाइट्रोजन. ठीक है, तो इस केस में ऑप्शन ए और डी तो रूल आउट कर देते हैं. अब नाइट्रोजन के साथ वो नाइट्राइड ही बनाएगा, सो ऑब्वियसली सी भी रूल्ड आउट हो गया. तो आंसर सीधा सीधा ऑप्शन बी है, खत्म. और जब आगे बात कर रहे हैं कि CuSO4 के साथ डार्क ब्लू वायलेट कलर सोल्यूशन देता है, इट्स नथिंग बट द कप्रामोनियम कॉम्प्लेक्स. CU के साथ NH3-4 वाला कॉम्प्लेक्स, याद है ना, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स. आके नहीं, व्हाट इज द हाइब्रिडाइजेशन ऑफ दिस कॉम्प्लेक्स? एक काफी फेमस कॉम्प्लेक्स है ये, DSP2 स्क्वायर प्लेनर वाला कॉम्प्लेक्स है ये, डायरेक्टली याद होना चाहिए, DSP2 स्क्वायर प्लेनर. सुपर. 85. The number of PO bonds in P4O6 is. P4O6 का कंपाउंड P2O3 का डाइमर है, कैसे बनाते हैं? केज लाइक या काइट लाइक स्ट्रक्चर. तो चार पी बना दो. ऑल द पीज आर जॉइंड वाया ऑक्सीजन आउटसाइड एज वेल एज इनसाइड. तो पहले तो यहाँ पर ये कंप्लीट कर लो, और अंदर की तरफ भी पॉप लिंकेजेस यहाँ पर दिखेगा. ये बन गया P4O6. अब इसे मैं P4O10 बोला तो खाली फॉस्फरस वुड बी जॉइंड टू 4 ऑक्सीजन बाई द डबल बॉन्ड्स. ठीक है, एनीवेज आपको यहाँ पर पूछा था पीओ बॉन्ड्स कितने हैं P4O6 में, कितने दिख रहे हैं? स्टैंडर्ड आंसर है, अगर पता है तो डायरेक्ट है, 12. 2, 4, 6, 8 और अंदर 2 और 2, मतलब टोटल 12. ठीक है, तो पी सिंगल बॉन्ड ओ बॉन्ड्स जो होते हैं पीओ बॉन्ड्स, दे आर 12 इन बोथ द कंपाउंड्स. But P double bond O bonds in this compound is 0, in that compound it will be 4. That मतलब P4O10. तो इसका भी comparison आया हुआ है, ठीक है ना? 90th, the reaction of zinc with dilute and concentrated nitric acid respectively produces dilute के साथ और concentrated के साथ. कॉन्सेंट्रेटेड के साथ तो हमेशा NO2 निकलेगा. अब मान लो डाइल्यूट ना भी पता हो तो ऑप्शन देखो, सेकेंड वाले पार्ट में NO2 एक ही ऑप्शन में है, तो द आंसर इज ए. सो अभी भी बोल रहा हूं, अगर आपको पार्ट इंफॉर्मेशन भी पता है, ट्राई टू अटेम्प्ट द क्वेश्चन, इट माइट बी पॉसिबल दैट आपको वो आंसर आ जाएगा. 92. आइडेंटिफाई द इनकरेक्ट स्टेटमेंट. The SSS bond angle in S8 and S6 rings are the same. S8 में जो bond angle है SSS का, वो तो बताया भी है. How much is that? जल्दी. 107. हाँ, 107 है. और S6 जो कि चेयर कॉन्फॉर्मेशन में होता है, उसका एंगल नियर अबाउट 102 होता है. तो दोनों में SSS एंगल सेम नहीं रहता है. इनकरेक्ट ऑप्शन यही है, मतलब बाकी देखते हैं करेक्ट होना चाहिए. रोम्बिक एंड मोनोक्लिनिक सल्फर हैव S8 मॉलिक्यूल्स. यस, दोनों का फॉर्मूला S8 ही था. रोम्बिक को अल्फा बोलते हैं, मोनोक्लिनिक को बीटा सल्फर भी बोलते हैं, या प्रिज्मेटिक. S2 is paramagnetic like oxygen. Yes, similar behavior है.
एंड ऑक्सीजन में पैरामैग्नेटिज्म इज एक्सप्लेन्ड बाय अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स इन पाई स्टार 2p ईबीएम करेक्ट एज पर एमओटी टू अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स इन द एंटी बॉन्डिंग पाई स्टार वाला ऑर्बिटल्स परफेक्ट एंड एसेट हैज अ क्राउन शेप इज आल्सो करेक्ट ठीक है इसका आंसर पीछे रॉन्ग दिया है डी दिया है सो करेक्शन कर लेना है 92 का आंसर शुड बी ए 97 विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट रिगार्डिंग सल्फर इज इनकरेक्ट S2 मॉलिक्यूल इज पैरामैग्नेटिक यस द वेपर एट 200 डिग्री सेल्सियस कंसिस्ट मोस्टली ऑफ S8 रिंग्स एंड 600 डिग्री सेल्सियस पे मेनली S2 मॉलिक्यूल्स एंड ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ सल्फर इज नेवर लेस देन +4 इन इट्स कंपाउंड ऑप्शन डी देखकर पता ही है कि वो गलत स्टेटमेंट है अब मान लो बी और सी के बारे में आपको ना भी पता हो इट्स ओके एनीवेज यू आर गेटिंग द आंसर राइट बट फंडा ये था कि जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ते जाता है जो S8 है दैट गेट्स कन्वर्टेड इनटू चेयर कॉन्फॉर्मेशन एंड फर्दर ब्रेक्स डाउन इनटू द S2 मॉलिक्यूल्स तो लो टेम्परेचर पे S8 होता है हाई पे S2 होता है अब वो टेम्परेचर कितना है वो याद नहीं रखने की जरूरत है फिर भी अगर यहाँ पूछा है तो दे हैव आस्क्ड इन सच अ वे दैट डिस्पाइट ऑफ नॉट नोइंग दैट इंफॉर्मेशन यू कैन डेफिनेटली आंसर दिस क्वेश्चन करेक्टली अग्रीड यस सर नाउ न्यूमेरिकल वैल्यू का क्वेश्चन 106 द रिएक्शन ऑफ व्हाइट फॉस्फरस ऑन बॉइलिंग विद अल्कली इन इनर्ट एटमॉस्फियर रिजल्टेड इन द फॉर्मेशन ऑफ प्रोडक्ट ए So white phosphorus with alkali, which reaction is this? Yes. Disproportionation reaction. यहाँ पर एक statement मैंने बोला था. Period number 3 and the elements of group number 15, 16, 17. 15, 16, 17 on reaction with alkali always undergoes a disproportionation reaction. So P4, S8 and chlorine in तीनों के disproportionation दिखाए थे. Chlorine के दो cases भी है, cold and dilute, hot and concentrated. Funda आपको strike होना चाहिए. तो phosphorus में water added था on the left hand side. Remember this, water added on the left. बाकी सब में water was eliminated. मतलब it was on the right. ठीक है इसके दो प्रोडक्ट्स फेमसली आर फॉस्फीन एंड NaH2PO2 दैट इज द सोडियम सॉल्ट ऑफ फॉस्फीनिक एसिड आगे तो कंपाउंड ए कौन सा है अभी पता नहीं चल रहा है क्योंकि दो कंपाउंड्स मिल रहे हैं हमें अब रिएक्शन ऑफ वन मोल ऑफ ए विद एक्सेस ऑफ AgNO3 इन एक्वियस मीडियम गिव्स डैश मोल ऑफ Ag Reaction of one mole of A with excess AgNO3 gives you how many moles of Ag? So which will be compound A? And why? NaHPO2, H2PO2. Why? So because I think the reducing needs. Phosphinic acid jo hai, ya hypophosphorus acid jo hai, It's a very strong reducing agent और इसका reason इसके structure के अंदर है because of two pH bonds. Phosphine भी reducing agent है लेकिन इन दोनों में NaH2PO2 वाला जो compound है वो बहुत ही strong reducing agent है ठीक है तो I can say H2PO2 minus is your compound A which is reducing the AgNO3 to Ag. अब अगर मैं reaction complete करूँ So after the reduction, मतलब this is a reducing agent, it has to undergo oxidation, और ये तो आपका reduction हो ही रहा है. So what will be the product after oxidation? The plus one will get oxidized into एक strong reducing agent है, मतलब it will oxidize to the Max oxidation state. सोचो वैसे
थॉट प्रोसेस डेवलप करो, ये रिएक्शन वेल नोन ना भी हो तो भी आप सोच सकते हो, बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट है, ऑक्सीडाइज करेगा और अपने मैक्स ऑक्सीडेशन स्टेट में आने की कोशिश करेगा, मतलब H3PO4 में आएगा, ठीक है, यानी +5। अब आपसे पूछा है कि इसका एक मोल अगर लिया तो हाउ मेनी मोल्स ऑफ Ag विल बी प्रोड्यूस्ड। सो फॉर दिस व्हाट विल यू अप्लाई, क्या कॉन्सेप्ट अप्लाई करोगे? इलेक्ट्रॉन्स लॉस इक्वल इलेक्ट्रॉन गेन। परफेक्ट, मतलब रेडॉक्स बैलेंसिंग कॉन्सेप्ट यूज करोगे ना, तो अब इंक्रीज इन द ऑक्सीडेशन स्टेट इज फ्रॉम +1 to +5, तो इंक्रीज कितना? +4 और डिक्रीज कितना? -1 का, तो बैलेंस करने के लिए -1 वाले को 4 से मल्टीप्लाई करो, तो यहाँ पर 4, यहाँ पे 4 और बाकी तो 1-1 ही है, खत्म ना, आगे कुछ करना ही नहीं है। एक मोल इसका कितने मोल सिल्वर देगा? 4, खत्म, द आंसर इज 4। अंडरस्टूड यहाँ की नहीं? यस सर। 108. Among the following, the number of halides which are inert to hydrolysis is BF3, SiCl4, PCl5, SF6. SF6. Only SF6. BF3 hydrolyze hoga and it will give oxyacid plus HF. SiCl4 bhi hydrolyze hota hai. बिकॉज हमने कॉन्सेप्ट पढ़ा था, CCl4 इज द ओनली टेट्राहैलाइड ऑफ ग्रुप 14 व्हिच डजंट अंडरगो हाइड्रोलिसिस। SiCl4 का मैकेनिज्म भी पढ़ा था, इनफैक्ट वो हाइड्रोलाइज करके H4SiO4 देता है, व्हाट इज दैट एसिड कॉल्ड? सिलिसिक एसिड। PCl5 का तो रिएक्शन आज देखा भी हमने, फॉस्फोरिक एसिड बनेगा। SF6 थियोरेटिकली हाइड्रोलाइज होना चाहिए, लेकिन बिकॉज ऑफ द स्टेरिक फैक्टर ऑफ 6 फ्लोरिन एटम्स इट डजंट अंडरगो हाइड्रोलिसिस। SF6 doesn't undergo hydrolysis, याद रखना, because of steric hindrance. Now 17-18 group ka questions and we start with 110. Species and the number of lone pair of electrons on the central atom. The structures aapko draw karna hai aur uske lone pair identify karna hai. To maine structure ke liye simple hybridization ko identify karne ke liye Vesper use karne bola hai. ठीक है, तो एक बार वापस बता देता हूँ, सो दैट इट विल गेट रिवाइज्ड फॉर दोज हु आर नॉट गेट कंफर्टेबल। तो सबसे पहले सेंट्रल एटम देखो, दैट इज ज़ेनॉन, उसके आउटर इलेक्ट्रॉन्स, सिंस इट इज एन इनर्ट गैस इट विल बी इक्वल टू 8। 8 में से 2 फ्लोरीन लेकर जाएगा तो बचेगा 6 एंड 6 मतलब देयर विल बी 3 लोन पेयर्स। अब यहां पर कहीं बार ना वो लोग बोलते हैं कि नंबर ऑफ लोन पेयर्स इन द मॉलिक्यूल ऑफ XeF2, अगर मॉलिक्यूल ऑफ XeF2 का लोन पेयर पूछा तो कितना होगा आंसर? 9। ध्यान रखना, ये इन द मॉलिक्यूल मीनिंग ऑल द लोन पेयर्स आर टू बी काउंटेड, ऑन द सेंट्रल एटम तो खाली ज़ेनॉन का काउंट करना है, ठीक है। तो स्ट्रक्चर यहां पर ए का तो ऑप्शन 4 है, उसके बाद XeO2F2, तो ऑक्सीजन के साथ यू विल फॉर्म डबल बॉन्ड, तो यहां पर डबल बॉन्ड हो, एक फ्लोरीन इधर एक फ्लोरीन इधर, 6 इलेक्ट्रॉन गए बचा 1, तो ये लोन पर आ गया। इसके साथ हाइब्रिडाइजेशन भी फाइंड आउट कर सकते हो ना, दिस विल बी sp3d लीनियर, दिस विल ऑल्सो बी sp3d बट विथ अ, हाँ, विद लोन पेयर। सो व्हाट्स द शेप? सी सॉ शेप हो जाएगा, ठीक है। दो लोन पेयर होता तो टी शेप आता, ठीक है। तो आपको वो सीक्वेंस याद रखना है कि sp3d परफेक्टली इज ट्राइगोनल बाइपिरामिड, विद वन लोन पेयर इज सी सॉ, विद टू लोन पेयर इज टी शेप, विद थ्री लोन पेयर इट इज लीनियर। आकृति सिंपल है ना? Yes. सो डबल बॉन्ड ओ, यहाँ पे एक फ्लोरीन, यहाँ पे एक फ्लोरीन, 8 इलेक्ट्रॉन चले गए, मतलब दे आर ऑल सेटिस्फाइड, सो देर विल बी नो लोन पेयर ओवर हियर, इट विल बी अगेन sp3d विद अ परफेक्ट ट्राइगोनल बाइपिरामिड ज्योमेट्री।
एंड XeF4 में चार इलेक्ट्रॉन्स जाएंगे और चार रह जाएंगे which will exist as two lone pairs. And with two lone pairs on the xenon, this will be sp3d2 and it will be having a bolo square planar geometry na yaad aa raha hai ki nahi So the correct answer is option B. So again, यहाँ structure related questions group 18 में काफी आ चुके हैं. 112. Which of the following correctly represents the order of stability of oxides X2O? ये भी exceptional order है हाँ. जहां जहां एक्सेप्शन दिखते हैं एमसीक्यूज में वो एक पॉइंटर बना दो आपके सेल्फ नोट्स में ताकि लास्ट में ऐसे जो फालतू एक्सेप्शन हैं जो शायद आपको याद ना हो या याद ना रहे वो फटाफट से आप रिवाइज कर लो एंड आपका इनऑर्गेनिक मेनली एक्सेप्शन रिलेटेड रिविजन हो जाना चाहिए जहां एक्सेप्शन नहीं है वहां कॉन्सेप्ट अप्लाई करके आंसर कर ही सकते हो डू यू अग्री यस सर तो जहां एक्सेप्शन नहीं है वहां पे चल जाएगा यू विल बी एबल टू गेट टू द करेक्ट आंसर बट एक्सेप्शंस वाले का लिस्ट बना दो एक पूरा बना चुके होंगे काफी लोग और नहीं बनाया तो प्लीज बना लो 114 FeX2 and FeY3 are known when X and Y are which halides Fe can form a dihalide with all the halogens but Fe can't form a trihalide with all the halogen. It can form with only fluorine, chlorine, bromine. Why? Because Fe jab I3 banayega, usme the iodide is actually a very strong reducing agent. Ab agar ye reducing agent hai, to ferric will change to ferrous aur wo kabhi kabhi bhi ferric form mein exist nahi karega. ठीक है तो FeI3 जैसा कोई कंपाउंड एग्जिस्ट नहीं करता है इसलिए द डाइहैलाइड कैन बी फॉर ऑल द हैलोजेंस बट ट्राइहैलाइड विल बी एक्सेप्टिंग आयोडीन सो द आंसर इज ऑप्शन ए अच्छा कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन था सो बट कैन इट बी ड्यू टू स्टेरिक फैक्टर नहीं इट्स एन आयोनिक कंपाउंड सो आयोनिक कंपाउंड में स्टेरिक फैक्टर इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है Fine. The correct order of bond dissociation, sorry, 116. The correct order of bond dissociation enthalpy of halogens is. ये भी exception order था. याद होना चाहिए. It's chlorine, bromine, fluorine, then iodine. Fluorine third position पे है. याद रखो. Bond dissociation enthalpy is chlorine, bromine, fluorine, and iodine. ठीक है. 124. The noble gas that does not occur in the atmosphere is helium, radium, neon, krypton. Actually, यहाँ correction था. It should not be radium. It should have been radon. Actual question में radium ही दिया था. तो ये bonus माना गया था. But अगर radon option में है, तो In the atmosphere, all the inert gases are present except radon and organeson, the newly discovered inert gas. Krypton तक सब present रहता है. Radon, organeson ये atmosphere में present नहीं है. तो B option, but with the change radon आना चाहिए. 129. Xenon hexafluoride on partial hydrolysis produces compound X and Y. Now, do you remember the hydrolysis wala part? इसमें मैंने तीन reactions बताए थे. What was that? याद है कि नहीं? Using different water H2O amounts. So partial मतलब one H2O and two H2O और complete मतलब तीन H2O. Complete क्यों होता है यहाँ पर? Because the number of hydrogen and fluorine are equal, that is complete hydrolysis. ठीक है? अब इसके product find करने का एक simple trick भी बताया था. क्या था? Subtract
2F from the xenon compound and perfect. मतलब जितने हाइड्रोजन है उतने फ्लोरीन को निकाल दो 2HF बना के, और बाकी जो भी बचा वो आपका मेन प्रोडक्ट XCOF4 खत्म. नेक्स्ट में चार हाइड्रोजन चार फ्लोरीन के साथ निकाल दो तो बचेगा XCO2F2. लास्ट में 6HF निकाल दो बनेगा XCO3 विच इज वेरी अनस्टेबल एक्सप्लोजिव कंपाउंड. आ रहा है समझ में? Yes. So, जो ट्रिक्स बताए हैं प्लीज रिमेंबर देम. So the answer is now simple, option B, XCOF4 and XCO2F2 in the same oxidation state of plus 6. 132. The products obtained when chlorine gas reacts with cold and dilute aqueous NaOH is cold and dilute. Cl minus and OCl minus. Chloride and hypochlorite, but hot concentrated ke saath? Cl minus and ClO3. That is chloride and chlorate. So, ye do cases tha. And 139. Among the following oxy acids, the correct decreasing order of acidic strength is? Of course, answer to D hai. Ab isme maine ek simple mnemonic diya tha to remember all the other properties also. Kya tha wo? Iodine. Kya baat hai? Psi-OD. And how do you read this? Stability and acidic strength increases. Oxidizing power decreases as oxidation state increases. Increases. Perfect. So, stability or acidic strength, dono perchloric acid ka zyada hai. Oxidizing power, hypochlorous acid ka sabse zyada hai. HOCl ka. Theek hai? To, teen ऑर्डर्स आपको ध्यान में रह जाएंगे. 143. व्हाट प्रोडक्ट्स आर एक्सपेक्टेड फ्रॉम द डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन ऑफ हाइपोक्लोरस एसिड. डिस्प्रोपोर्शनेशन ऑफ हाइपोक्लोरस एसिड. नाउ व्हाट इज द फंडा फॉर डिस्प्रोपोर्शनेशन? देयर इज बोथ इंक्रीज एंड डिक्रीज इन ऑक्सीडेशन. सो इफ यू नो दैट तो क्लोरीन अगर प्लस वन में है तो इट शुड फॉर्म सम कंपाउंड इन अ लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट एंड अ हायर ऑक्सीडेशन स्टेट. मान लो ये रिएक्शन ना भी पता हो फिर भी आप आंसर आइडेंटिफाई कर सकते हो. लुक एट द ऑप्शंस. बी बी नहीं हो सकता. बी डी डी. हाँ अब बाकी ए बी सी आप डायरेक्टली रूल आउट कर सकते हो बिकॉज ऑल द कंपाउंड्स आर इन द पॉजिटिव ऑक्सीडेशन स्टेट आइदर प्लस वन या उससे ज्यादा. तो वो डिस्प्रोपोर्शनेशन का फंडा ही अप्लाई नहीं होगा. ठीक है तो अब ऑप्शन डी में देखोगे तो HCl बन रहा है विद अ माइनस वन एंड HClO3 विद अ प्लस फाइव. तो कुछ रिएक्शंस अगर आपको ना भी पता हो बट इफ यू नो द फंडामेंटल कॉन्सेप्ट्स रिलेटेड विद दैट क्वेश्चन देन यू कैन डायरेक्टली अटेम्प्ट. अटेम्प्ट कर सकते हो ऐसे क्वेश्चन को छोड़ के मत आना. 151. The number of halogens forming halic acid plus 5 oxidation state is? Halic kitne halogens banate hain? 3. Except? Chlorine. Ab isme agar halous acid ki baat karu to kitne banate hain? 1. Sirf ek. Kaun? Chlorine. सिर्फ क्लोरीन. वेरी इंपॉर्टेंट. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. अब ऐसा न्यूमेरिकल वैल्यू क्वेश्चन आया मतलब समझ लो कि आपके नेक्स्ट ईयर में इस टाइप का क्वेश्चन डेफिनेटली एक्सपेक्टेड है. ठीक है इनफैक्ट ये एक्सेप्शन था कि हैलस जो है वो सिर्फ क्लोरीन वाला हैलोजन बना सकता है. बाकी हाइपो हैलस कितने बनाएंगे? All the four halogens. Chlorine भी बना देता है ना तो यहाँ चार होगा. ठीक है तो हैलिक और पर हैलिक जो है वो तीन हैलोजेंस बनाते हैं एक्सेप्टिंग फ्लोरिन. ठीक है अच्छा याद रखना कि हैलस एसिड को ना कई बार इन लोग ऐसे भी बोलते हैं हैलिक थ्री एसिड. कंफ्यूज मत होना. हाइपो हैलस को भी हैलिक बोल सकते हैं बट ब्रैकेट में लिखा रहेगा वन एसिड. समझा?
नहीं पता हो तो मेंशन कर लेना अपने सिनॉप्सिस वाले नोट्स में, ताकि पढ़ो, ताकि ये स्ट्राइक हो वहीं पे वहीं. ओके चलो लास्ट वन 154. क्लोरीन रिएक्ट्स विद हॉट कॉन्सेंट्रेटेड NaOH एंड प्रोड्यूसेस XY. कंपाउंड X गिव्स वाइट प्रेसिपिटेट विद सिल्वर नाइट्रेट सॉल्यूशन. द एवरेज बॉन्ड ऑर्डर बिटवीन क्लोरीन एंड ऑक्सीजन एटम इन Y इज. तो X कौन सा कंपाउंड होगा? NaCl. क्लोराइड. एंड Y हैज टू बी क्लोरेट. अब इसका स्ट्रक्चर बनाकर आपको इसका एवरेज बॉन्ड ऑर्डर फाइंड करना है. तो अनायंस के स्ट्रक्चर के लिए उसके ऑक्सी एसिड को सोचो. एंड द फर्स्ट थिंग टू ड्रॉ इन द ऑक्सी एसिड इज डबल बॉन्ड ओ एंड OH. सबसे पहले OH. जितने ऑक्सीजन बचे वो डबल बॉन्ड. डबल बॉन्ड एंड OH वाला पार्ट जो है वो सिर्फ फॉस्फरस के लिए गौतम. बाकी अगर जनरली ऑक्सी एसिड्स की बात करूं तो पहले OH बनाओ, फिर जितने भी ऑक्सीजन है उसका डबल बॉन्ड बना दो. अब विद दिस स्ट्रक्चर व्हाट इज द एवरेज बॉन्ड ऑर्डर? उसका ट्रिक क्या है? 1.75. सॉरी, ये मैंने पर क्लोरिक का बना दिया. सॉरी. ये है अपना क्लोरेट. हाँ, पर क्लोरिक एसिड है, पर क्लोरिक नहीं है. हाँ, अब कितना है? 1.6. उसका फॉर्मूला मतलब सिंपल है. 1 सिग्मा तो होगा ही, प्लस जितने पाई डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स वेर द पाई इलेक्ट्रॉन कैन डीलोकलाइज. सो 1 + 2/3 इज इक्वल टू 1.67. ये होगा आपका डेसिमल आंसर. फाइन. यस सर. सो ओवरऑल इफ यू गो थ्रू द PYQs ऑफ 2020 एंड 2021 ऑल्सो, द क्वेश्चंस वर नॉट दैट डिफिकल्ट. रिएक्शन रिलेटेड क्वेश्चंस काफी कम है. स्ट्रक्चर रिलेटेड, हाइब्रिडाइजेशन रिलेटेड, नंबर ऑफ लोन पेयर्स, ठीक है, इसके क्वेश्चंस आपने ऑब्जर्व किए होंगे तो काफी ज्यादा थे. डिफरेंट ऑर्डर्स जो है वो आपको ध्यान रखना है, ठीक है. तो रिएक्शंस रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं लेकिन दे आर लेस एज कंपेयर टू द स्ट्रक्चर रिलेटेड क्वेश्चंस. स्ट्रक्चर मतलब सब कुछ आ गया उसमें, बॉन्ड ऑर्डर, हाइब्रिडाइजेशन, लोन पेयर, शेप, ज्योमेट्री. गेटिंग इट? यस सर.